आखिर लोग अचानक से गायब कैसे हो गए। सेंटियागो नामक एक एयरलाइंस जर्मनी से ब्राजील के लिए उड़ान भरती है और ठीक 18 घंटे बाद इसको ब्राजील में पहुंचना था, लेकिन कुछ घंटों बाद इसने आसमान में अपने विमान के साथ साथ पैसेंजरों को लेकर गायब हो गई। लेकिन हैरानी की बात यह है कि 35 साल बाद सन 1989 में उसी ब्राजील में वो लैंड करती है। तो कुछ अधिकारी आते हैं, प्लेन के अंदर एंट्री लेते हैं, मतलब घुस जाते हैं। उसके बाद जहाज का पायलट और कुछ पैसेंजर्स मरे हुए कंकाल के साथ पाए जाते हैं, जिसे सोच के मैं हैरान हूँ।